अस्सलाम वालेकुम। ये देखें, ये सामने आपके ये भी जो है ये सोलर के ऊपर चल रहा है। अब ये जो बोर्ड मैंने बनाया है इसके कनेक्शन में आपको समझाता हूँ भाई। इसमें ये जो ब्लैक तार ऊपर से आ रही है, ये सोलर से जो पॉजिटिव वायर है, सिंगल वायर की वायरिंग की है। उधर से पॉजिटिव वायर ये निकली है, समझ रहे हैं। इसमें एक ये बटन लगा हुआ है, 1 एम्पेयर मीटर, और ये फ्रिज का स्विच है जिसमें ये सॉकेट है। ये जो ऊपर से आ रही है यूपीएस की ब्लैक वायर, वो ये है। ये वायर है जो निकल के ये ऊपर वाली साइड पे, ये देखें आप, जिधर ए लिखा हुआ है ये वहाँ पे लगी हुई है, ठीक है। उसके बाद ये जो रेड वायर है स्विच से निकल के ये आके ये नीचे वाले टर्मिनल पे टच हो रही है। दरमियान में से एक जो इसकी लोड वाली वायर निकलती है वो दरमियान में से निकलती है, वो निकल के एम्पेयर मीटर में लगी हुई है, ये आपको नज़र आ रही होगी। और उसी दरमियान में से एक पतली वायर निकल के ये नीचे लगी हुई है, ये आप चेक करें ये इस जगह पे। ये क्योंकि एम्पेयर मीटर तभी ऑन होता है जब इसको पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों कनेक्शन दिए जाए। नेगेटिव इसका यहाँ से निकल के ये यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। और दरमियान में से एक टुकड़ा इधर लगा देना है और एक टुकड़ा इस साइड पे लगा देना है। बड़ा सिंपल सा तरीका है। ये ब्लैक वायर जो कि शू में जा रही है, एक उधर से रेड था वायर निकल के ये वाली शू में जा रही है, और एक ब्लैक वायर जा रही है। ये यहाँ से दोनों वायरें निकल के आ रही हैं और यहाँ से ये आके शू में लग के ये सॉकेट में लग गई हैं। ये देखें, रेड वायर नीचे की तरफ है और जहाँ नीचे की तरफ वो है तो वहाँ पे हमने एक निशान लगाया हुआ है। शू के ऊपर भी निशान लगा हुआ है और इसी तरह सॉकेट के ऊपर भी निशान लगा हुआ है। इसको 2 पावर्स अभी मिल रही हैं। अगर तो हम इसको नीचे की तरफ बटन को पुश करें तो ये वापडा पे ऑन होता है, ऊपर की तरफ करें तो ये यूपीएस के ऊपर चला जाता है, जो कि सिर्फ सोलर पे इस वक्त रन हो रहा है। ये जो वायर है रेड वाली, ये वापडा की है, वापडा की पावर है। नीचे हम करेंगे तो ये वापडा पे रन होगा, ऊपर करेंगे तो सोलर पे शिफ्ट हो जाएगा। पहले इसको ऑन करेंगे थोड़ी देर, जब इसके स्टेबल हो जाएंगे, जैसे अभी आपको नज़र आ रहे हैं कि 0.7 है या 0.6 या 0.54 तक, जितने भी आग स्टेबल होते हैं, उसके थोड़ी देर बाद आपने इसको प्रेस करना है ऊपर की तरफ और ये सोलर पे चला जाएगा।